नमस्कार सभी को। मैं थोड़ा बगीचा में आ रखा हूँ। आपको कुछ जड़ के बारे में बताऊंगा। जो जड़ है ये वाली ये जड़ है, इसको आप देख रहे होंगे। इसके पत्ते ऐसे होते हैं और ये क्या काम आता है मैं आपको बताऊंगा। ये कहीं देखोगे बेल होती है इसकी, ये पूरी जो है इसकी आप एक छोटी सी इतना भी काट के रख दो, इसको पेड़ के ऊपर भी रख दो, ये अपना जड़ फैला लेता है, पूरा पेड़ को घेर देता है। ये पत्ते हैं, इसको बोलते हैं गलौ की जड़। आपने सुना होगा गलौ की जड़। ये है, इसका जूस पीने से आपके शरीर में बिल्कुल ठंडा कर देगा। जिसके पेट में गर्मी होती है या मुंह में छाले होते हैं, और इसमें कई बीमारियां भी हट जाती है, जैसे खांसी, बुखार, मलेरिया, नमोनिया। ये उसके काम आता है ये जड़। मैं आपको इसके बारे में थोड़ा बताऊंगा, कैसे इसको बनाते हैं और कैसे पीते हैं। और ये आप खुद देख लीजिए। और ये जड़ है, ये आप अपने बगीचे में भी लगा सकते हैं। मैंने भी लगा रखा है, मेरे मुंह में छाले पड़ते हैं इसलिए मैंने जो है ये किसी से लिया था, तो मैंने भी लगा रखा है। ये बहुत बड़ा हो गया है। मैं अभी थोड़ा बताऊंगा आपको कैसे इसकी तरीका है बनाने का। और इसको बनाने का तरीका ये मैंने काट दिया है, काटने छोटे छोटे टुकड़े। उसके बाद इसमें डालना है, इसमें डाल के उसके बाद इसका थोड़ा सा इसको दबा के ऐसे करके, जब ये दब जाएगा इसके बाद इसको थोड़ा पानी में उबालना है। पानी उबालने के बाद फिर उसमें जो कम से कम इतना, अगर 200-300 ग्राम हो जाए तो 200-300 ग्राम के बाद इसको उबाल के पानी में, उसके बाद 3-4 गिलास पानी मिला के उसके बाद फ्रिज में रखें। उसको जब ठंडा होगा उसके बाद पी लें। धन्यवाद।